भाई आए हमारे पास, भाई ने हमारे पास फोल्डर डलवाया। भाई कहाँ से आए आप? नए गांव से। भाई हमारे पास नए गांव से आए। भाई के हमने फोल्डर डाला, फोल्डर की फिनिशिंग चेक कराएंगे। भाई फोल्डर की फिनिशिंग चेक करके बताना कैसी लगी। बढ़िया भाई बढ़िया। और जैसे कि हमने स्कीम चला रखी है कि फोल्डर डलवाओ गिफ्ट ले आओ, भैया को हम एक नेक बैंड गिफ्ट कर रहे हैं। लीजिए भैया नेक बैंड। आपको कैसा लगा भैया नेक बैंड लेके? बहुत बढ़िया भाई। किशन भाई की दुकान पर आए। और हमारी दुकान का एड्रेस है नया गांव धनवा अड्डा, मेन होली चौराहा, बुलंदशहर।